रेलवे वाला रेलवे के इस लाइन में जो कंफ्यूजन आप लोगों को हुआ है, लगता है इसलिए हुआ है कि इमामगंज से वो चतरा वाली लाइन में कर वो अलग प्रोजेक्ट है। और ये जो है वो गया से सेलघाटी भया इमामगंज जो बजिया और छतरपुर कदरी और ये अलग प्रोजेक्ट, तो दोनों अलग अलग प्रोजेक्ट है। तो आपका प्रोजेक्ट बंद नहीं हुआ है, उनका प्रोजेक्ट थोड़ा आगे बढ़ गया है।